हेलो गाइस, आई एम डॉक्टर पीके। आप सबका स्वागत है डॉक्टर पीके हेल्थ एवं सेक्स एजुकेशन चैनल पर। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और हम तमाम तरह की आपको जानकारियां देते रहेंगे इस चैनल पर। आज हम आपको जानकारी देते हैं कि खर्राटे लेने की आदत यदि है तो आप नेचुरल तरीके से घरेलू उपायों से कैसे उसको दूर कर सकते हैं। एक वीडियो हमने पहले भी आपको बना के दिया था इस पर। उसके अंदर हमने एक व्यायाम की प्रक्रिया बताई थी, लेकिन एक दूसरी प्रक्रिया हम आपको बताते हैं कि नेचुरल तरीके से कुछ उपाय करके आप कैसे खर्राटे दूर कर सकते हैं। दरअसल सोना सबको पसंद होता है और उस सोने में यदि कोई डिस्टर्ब कर दे तो निश्चित रूप से बड़ा बेकार लगता है, और पड़ोसी व्यक्ति यदि खर्राटे ले रहा है तो बहुत बुरा लगता है आपको। यदि आपको भी खर्राटे लेने की बीमारी है या आपके परिवार में किसी को है तो आप नेचुरल तरीके से उसे दूर कर सकते हैं। कैसे, हम आपको आज बताते हैं। सबसे पहला तो उपाय यह है कि पुदीना जो होता है उसको बारीक पीस लीजिए, एक तरह से उसका ऑयल निकाल लीजिए। उसे कहते हैं पीपरमेंट ऑयल। उसकी कुछ बूंदों को पानी में डालकर उससे गरारे कर लें। आप प्रतिदिन 4-5 दिन करेंगे तो क्या होगा कि आपके नासा छिद्र हैं उनके अंदर सूजन जो होता है वो धीरे धीरे कम होने लग जाता है और आप श्वास आसानी से ले सकते हैं, जिसके कारण आपके खर्राटे धीरे धीरे बंद हो जाएंगे। दूसरा इसका उपाय है हल्दी का इस्तेमाल। हल्दी आप जानते हैं कि एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुणकारी एक पदार्थ है जो कि हम सब्जी में भी खाते हैं, लेकिन इसका भी बहुत बड़ा फायदा है। ये भी नास द्वार खोलने के लिए बहुत उपयोगी माना जाता है। रोज रात को सोने से पहले दूध में हल्दी पका करके, ध्यान रहे कच्ची हल्दी नहीं पकी हल्दी हो, उसको पिएंगे तो धीरे धीरे आपको खर्राटों में लाभ मिलेगा। एक चीज आप जानते होंगे कि ओलिव ऑयल जिसे कहते हैं जैतून का तेल, आप इसका भी यदि इस्तेमाल करें तो निश्चित रूप से ये भी एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होता है इसके अंदर, और ये श्वसन तंत्र की प्रक्रिया को सुचारू रूप से रखने में बहुत कारगर होती है। तो आप इसका इस्तेमाल भी करते हैं तो भी आपके खर्राटे धीरे धीरे बंद हो जाएंगे। और एक बहुत ही उपयोगी उपाय है इलायची। इलायची भी श्वसन तंत्र की क्रिया को खोलने और उसकी प्रक्रिया को सुचारू रूप से सुगम करने में बहुत उपयोगी पदार्थ है। क्या करना है कि इलायची के कुछ दानों को गुनगुने पानी में मिला करके उन्हें धीरे धीरे चाय की तरह पिए तो आपको समस्या से राहत मिलेगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट्स करके जरूर बताएं, और हेल्थ एंड सेक्स एजुकेशन संबंधित आपकी कोई समस्या हो, कोई सवाल हो तो आप हमसे कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।